हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। ये वीडियो आज बहुत पुरानी है। कोरोना के समय तो कहीं आप जा नहीं सकते, तो हम रहते हैं मसूरी में, तो हम गए जंगल में नेचर वॉक के लिए। आप बाहर नहीं जा सकते, तो देखिए परिवार के साथ कैसे हो रही है मस्ती और इन्जॉय। कोरोना के जैसे बुरे समय में भी हमने किया एंजॉय। तो देखिए और कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर। मेरी आ रही नहीं आ रही थी। चलते रहो ना फिर। ऐसे देखो तो तू आगे जा पा। तू आगे और हम इसमें इवनिंग वॉक पे निकले हैं लॉकडाउन में। नज़ारा देखिए आप। बस बहुत है। गो डू योर वॉक।